फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आराध्या की रसोई। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी यम्मी डिश जिसका नाम है लापसी, जो बनता है हमारा दलिया से। तो उसके लिए मैंने देखिए कुछ सामग्री ली हुई है। सबसे पहले मैंने लिया हुआ है दलिया, जिसे मैंने हल्का सा रोस्टेड कर दिया है, हल्का हल्का भून लिया है, जैसे कच्चापन होता है वो निकल जाए। सेकंड मैंने लिया हुआ है घी, क्योंकि ये हमारा घी से ही बनने वाला है और ये बिल्कुल घर का फ्रेश घी है, आज ही निकाला हुआ है। और गुड़, इसमें हम गुड़ का यूज करेंगे। आप लोग चाहो तो चीनी का यूज भी कर सकते हो, बट मैं इसे गुड़ में ही बनाऊंगी क्योंकि गुड़ से इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आता है। इलायची पाउडर, मैंने घर में ही इलायची का पाउडर बनाया, मतलब दरदरा। सौंफ, थोड़े ड्राई फ्रूट्स जैसे किशमिश एंड बादाम, आप लोग चाहो तो काजू वगैरह और भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा नारियल मैंने घस लिया है इस तरीके से। और ये हमारा केसर, इसको मैंने थोड़ा सा हल्के से गुनगुने पानी में भिगा दिया है ताकि जो उसका कलर है वो अच्छे से निकल जाए। तो बस उसकी रेसिपी अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे घी और उसको हम अपने पैन में डाल देते हैं। तो जितना आपको घी चाहिए तो सारा हम इसमें घी ले लेंगे और इसको हल्का सा गर्म कर देते हैं। हमारा जो घी है वो गर्म हो गया है। अब हम अपने जो दलिया है उसको हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम आपको कम करके ही रखनी है, वरना जो आपका घी है वो जल जाएगा। और हमें अपने इस घी में अपने साबुत दलिये को बहुत अच्छी तरीके से भूनना है। तो घी में बहुत अच्छी तरीके से भुना जाएगा जब तक इसका जो कलर है वो बिल्कुल चेंज ना हो जाए, तब तक आपको अपने दलिया को भूनते रहना है घी में। ये आपको इसी तरीके से भूनना है। देखिए मेरे जो दलिया का कलर है वो भी चेंज होने वाला है, तो आप इसे 8 से 10 मिनट तक ही भूनिएगा, उसमें ये बहुत अच्छी तरीके से भून जाएगा। तो ये देखिए जो हमारा दलिया का कलर है बिल्कुल चेंज हो गया। अब हमें क्या करना है, इसमें गर्म पानी धीरे धीरे करके डालना है तरीके से। और गैस की फ्लेम को कम ही रखना, एकदम से आपको नहीं डालना है, धीरे धीरे कर ही डालना है, क्योंकि जो दलिया है तो आपका पानी एब्जॉर्ब करता है, तो उसको धीरे धीरे ही डालना है और ये सॉफ्ट होता चला जाएगा। तो आपको कम से कम आधा से 1 लीटर पानी डालना है। इसमें ये खूब अच्छे से पकेगा ना, इसलिए। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इसको डालने के बाद इसे ढक देना है और इसे तब तक हमें पकाना है जब तक आपका जो पानी है वो बिल्कुल दलिया सूख ना ले, तब तक। अब देखिए हमें क्या करना है, इतना पकाने के बाद हमें इसमें गुड़ ऐड करना है। मैंने इस तरीके से गुड़ को देखिए तोड़ लिया है। तो आप अगर चीनी चाहो तो चीनी डाल सकते हो, गुड़ चाहो तो गुड़ डाल सकते हो। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और सौंफ, और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स बना रखे थे वो सब इसमें ऐड कर लेते हैं और सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। डाल देंगे जो हमने केसर अपना भिगा रखा था। आप लोग चाहो तो छान के डाल सकते हो, बस मैं केसर समेत डाल दूंगा। और इन सब चीजों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और इसे पका लेते हैं जब तक कि बिल्कुल ड्राई ना हो जाए। हमारा देखिए ऑलमोस्ट बन चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा ऐड करने वाले हैं घी। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत हेल्दी होता है। और आप बच्चों को, छोटे बच्चों को, किसी को मतलब बना के खिला सकते हो। और मतलब ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और खाने में बहुत ही यम्मी टेस्ट होता है इसका। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई हो चुका है।
अभी हमारा बन के रेडी है। गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद और इसकी हम कर देते हैं प्लेटिंग। तो ये देखिए हमने इसे गैस से उतार दिया है। अब हम इसकी करेंगे प्लेटिंग। देखिए हमने प्लेटिंग कर दी है और ये इस पे हमने लगा दिया है सिल्वर पेपर। और ये किसी मिठाई से कम नहीं होता है, मतलब इसको तुम मिठाई की तरह ही खा सकते हो और ये बहुत अच्छा भी लगता है खाने में।